my channel. My name is Himani and I'm back with another video. And this time I'm back with Sarojini Nagar Haul, which was super pending. And many times I didn't went to Sarojini Nagar. And I went to shopping for another person. Didn't bought anything for myself. And this time I thought ki chalo Sarojini Nagar chalte hain. And September 2019, like this month ka Sarojini Nagar market kya offer karta hai, I'm gonna show you. In this video, also I took up a challenge that ki maine sirf denim clothes khareede hain is bari, and because winter bhi aane wale hai and I love winter, I just love winter. Sort of mujhe kuch karna tha ki I bought only denim clothes from Sarojini Nagar. So yeah, I did that, and yeah. So aapko pata hai, if aap mere channel ko pehli baar dekh rahe ho, so let me tell you, I make videos related to travel, fashion, and lifestyle. More about travel and fashion. So yes, if you like this video, give me a big fat thumbs up and don't forget to like, share and subscribe to my channel. Ab promotion ho gaya hai, ab chalte hain and shuru karte hain is video ko. And aapko okay guys, so Sarojini Nagar market mein enter karte hi I was fully prepared. Main taiyar thi ki meri nigahein sirf aur sirf denim clothes ko dhoondni chahiye, because Sarojini Nagar market is very tempting in terms of ki aapko itni sari cheeze dikhti hai na ki aap bhool jate ho ki aap kya lene aaye the. So yes, maine focus kiya tha only denim clothes pe, and that's what I'm doing. And bargaining is the key in Sarojini Nagar. Jitna quote kare uska aadha aapko bolna hai definitely, otherwise aap wahan par बहुत ज़्यादा स्पेंड कर दोगे ना, आपको घर आने के बाद फील होगा कि यार मैंने क्या किया, मतलब मैंने इस चीज़ का ज़्यादा पे कर दिया. तो अगर वो फॉर एग्जांपल 300 बोले तो आपको 150 बोलना ही है. एंड इफ़ will ready, then definitely आपको मिल जाएगा. वैसे 90% cases में मिल ही जाता है, जितना बोलते हैं उसका half आप बोलोगे तो. And yes, मैं गई थी मंडे को evening 5:30 बजे के around, तो market was fully crowded and मंडे market बहुत ज़्यादा crowded होता है, but मैंने फिर भी 6-7 pieces कुछ लिए हैं. या so I'm gonna show you right now in haul, so let's get directly into the haul. Okay guys, so let's start with haul, and yeah, I'm gonna show you right here how it looks. Also, denim clothes मुझे कुछ ज़्यादा पसंद नहीं आए because market में थे, but somehow कुछ already I have somehow कुछ like, so I end up buying 1, 2, 3, 4, 5, 6 pieces of denim clothes. So yeah, let's start with a haul. Okay, so first thing first, which I bought from Sarojini Nagar is this denim, which I am wearing. So I'm gonna show you right here, so that कि आपको पता चल जाएगा इस denim को अगर मैं यहाँ से दिखाऊँ तो it's this. And यहाँ पर इसका ये जो दो button है, ये मुझे बहुत अच्छे लगे. Also इसकी fitting, oh my god, इसकी fitting मुझे इतनी अच्छी आई है कि मतलब लाइक कि मैंने सोचा कि ये मैंने जैसे ट्राई करके लिया हो थाइस से, एंड एवरीथिंग इज फिट मी सो वेल. ऑल्सो इफ आपको एक ट्रिक मैं बताती हूँ, इफ आप सरोजिनी नगर या कोई भी स्ट्रीट मार्केट जाते हो ऑल अराउंड द वर्ल्ड, लाइक कहीं पर भी, ट्रस्ट मी, यू हैव टू डू वन थिंग, ओनली वन थिंग. वो ये है कि आपको अगर इसका मेजर करना है कि आपको एक ऐसे फिट आएगा या नहीं आएगा, सो ट्रिक मैं आपको बताती हूँ. बहुत सारे लोगों को शायद पता भी होगी, बट या लेट मी टेल यू, जिनको नहीं पता है, सो आपको इसको ऐसे लेना है, जो भी डेनिम या जो भी चीज़ स्कर्ट आप ले रहे हो, सो या इसके ऐसे बंद कर लेना है. एंड देन यू हैव टू डू, अपने बाल हटा लो एंड अपने गले पे इसे ऐसे नापना है. अगर ये आपके पीछे दोनों डेनिम ऐसे टच हो जाए तो इसका मतलब है कि आपको ये डेनिम बिल्कुल फिट आएगी. या जो ओके, नाउ नेक्स्ट इज ऑल्सो माई फेवरेट, ट्रस्ट मी, बिकॉज ये मैंने जैसे एज सून एज आई सॉ दिस क्लोथ आइटम इन डेनिम, आई वॉज लाइक आई हैव टू गेट दिस. ओके, ये मुझे फिट होगा नहीं होगा, मैंने मतलब वहाँ पर ऐसे कुछ सोचा नहीं ज़्यादा, मुझे लग रहा था कि हो जाएगा, ढीला होगा, मुझे ये पता था टाइट तो नहीं होने वाला है, बिकॉज साइज देख के समझ में आ रहा था. इट्स ड्रेस, एंड ये ड्रेस है, तो एज यू कैन सी गाइस, ये है लाइट डेनिम शेड है इनका, इसका. और ओ माय गॉड, इसके नीचे ये जो थोड़ा सा रफ डिटेल है डेनिम का, जो आजकल ट्रेंड में चल रहा है, मुझे ये बहुत अच्छा लगा. साथ ही साथ इसके अंदर मैं इसे कैसे पेयर अप करने वाली हूँ आप यहाँ पर देख सकते हैं. ऑल्सो इट फिट्स मी वेल, थोड़ा सा लूज है यहाँ से, बिकॉज यहाँ पे जिप भी लगी हुई है, एंड यू डोंट हैव टू वरी अबाउट इट. मतलब यार सरोजिनी के क्लोथ्स ना,
कभी कभी बड़े सरप्राइज कर देता है, यू नो. हाँ, तो ये मुझे बहुत ही अच्छा लगा. एंड इस टाइप का कुछ मैं सर्च भी कर रही थी. पीछे से यहाँ पर नॉट है जिसको आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं. एंड इट्स रियली गुड. और आप बिलीव नहीं करोगे इसकी प्राइस जब मैं बताऊंगी कि ये कितने का है, बिकॉज ये मुझे मिला ओनली फॉर रुपीज 100. ओ माय गॉड. मतलब सो थर्ड आइटम की तरफ आगे बढ़ते हैं. थर्ड इज दिस मिडी स्कर्ट. नॉट मिडी स्कर्ट, मिनी स्कर्ट. या ये मिनी स्कर्ट है. आई हैव मिडी स्कर्ट ऑल्सो एंड नाउ अ डेज मुझे मिडी स्कर्ट इतनी अच्छी लग रही है, बट ये मिनी स्कर्ट है. लाइक यस, इसमें ये जो है यहाँ पर बटन्स हैं एंड बहुत ही प्यारी क्यूट सी छोटी सी मिनी स्कर्ट है. एंड मुझे इस तरीके की स्कर्ट और ये बहुत अच्छे लगते हैं. मिडी स्कर्ट भी अच्छी लगती है, मिनी स्कर्ट भी बहुत अच्छी लगती है मुझे. सो मिडी स्कर्ट मैंने लास्ट टाइम लिया था जब मैं सरोजनी गई थी एंड वो अभी मेरे पास नहीं. अदरवाइज मैं आपको दिखाती इस हॉल में, क्योंकि उसका मैंने हॉल नहीं किया था. बट या ये वाली भी मुझे बहुत पसंद आई एंड ये मुझे मिली 150 रुपीज़ में. आपको पता होगा सरोजनी नगर अगर आप जाते हो हमेशा तो अंदर ही अंदर शॉप है बहुत सारी, जहाँ में आप जाओगे तो ब्लेजर्स एंड ऑल दैट ऑसम क्वालिटी के ऑसम अच्छे वाले कलेक्शन होते हैं उनके पास. सो ये मैंने वहाँ से लिया था एंड आई लव इट. ओके, सो नाउ कम टू द नेक्स्ट. एंड अब मेरे पास है बॉटम में जीन्स, डेनिम ली मैंने. और ये डेनिम भी मैंने वैसे ही मेजर करके लिया जो मैंने ट्रिक आपको बताया था गर्ल्स. सो या दिस डेनिम ये मैंने ली सिर्फ एक ही रीजन से, बिकॉज ये थोड़ी सी डस्टी कलर लग रही थी एंड डस्टी कलर की डेनिम आई डोंट हैव. एंड डेनिम मैं यूजुअली प्रिफर नहीं करती हूँ सरोजनी नगर से लेना, बिकॉज पता नहीं वो फिट होगी नहीं होगी, फिट हुई तो अच्छी लगेगी नहीं लगेगी, कहाँ से फिट हो रही है नहीं हो रही है, विंटर में वो मुझे और भी कम रेट में मिल जाएगा, तो मैंने वो नहीं लिया. सो या आई वॉन्ट दिस फॉर ओनली रुपीज 100. ओ माई गॉड. बट आई डोंट नो मैं इसे कितनी बार पहनने वाली हूँ, बिकॉज जब मैंने घर आकर इसे पहना तो यहाँ से थोड़ी अजीब सी फिटिंग है मुझे. एंड आप ये देख सकते हो ये जो लाइन है ये थोड़ा सा पीस मैंने अच्छे से ध्यान नहीं दिया था, तो ये यहाँ से इसकी वजह से थोड़ी सी मुझे फिटिंग अजीब हो रही है. बट या यहाँ पर नीचे इसका ये रफ पैटर्न है एंड ये भी nowadays it's on trend. So yeah, 100 में मिल रहा था तो I was like, let's get this one. And इसके बाद I have like a joggers kind of thing है, but joggers नहीं है, proper jogger नहीं है. It's like कि ये मेरी sister का है तो मैंने उसके लिए लिया है. Yes, so यहाँ पर elastic है. Also this is also for ₹100. And नीचे ये मुझे बहुत अच्छा लगा, एक different dark shade का patch है denim का यहाँ पर. And ये आपको एकदम parallel style वाला look देता है. इसके साथ आप ऊपर डाल लो crop top या फिर आप ढीली सी लूज टी शर्ट, ओवर साइज टी शर्ट डाल लोगे तो इट विल लुक ऑसम. एंड ये आपके ट्रैवल के लिए, आपको कहीं ऐसी हैंग आउट करने जाना है उसके लिए परफेक्ट है. सो या ओके, नाउ लास्ट बट नॉट द लीस्ट, ये डेनिम है बट इसका कलर डेनिम वाला नहीं है. येस, इट्स ऑल्सो पैंट. ये मुझे इस टाइप की पैंट लेने का बहुत दिन से मन था. एंड सरोजनी नगर में इस तरीके की चीज़ें आपको दिख जाएगी बट हर टाइम पसंद नहीं आती है. येस, एंड ये मैंने देखा एक स्टॉल पर, भैया जी से 100 रुपीज़ में बहुत सारे कलर थे इसमें. यूजुअली मुझे ये कलर बहुत अच्छा लगता है एंड आप इसे देख कर समझ जाओगे कि मैं किस तरीके की पैंट की बात कर रही हूँ. सो ये पैंट है एंड नीचे से भी बहुत अच्छा, कहीं से भी डिफेक्ट नहीं है, कहीं से भी ऐसा नहीं लग रहा है कि चीप क्वालिटी का है, बहुत ही अच्छा लग रहा है. यहाँ से आप देखेंगे इसका कट दिया हुआ है एंड देयर इज पॉकेट इन फ्रंट एंड ये यहाँ पर आप इसे बांध सकते हैं. एंड इफ आपको फिट हो तो आप ये बटन लगा कर भी इसे पहन सकते हैं, इसे आप निकाल दीजिए कोई इसकी ज़रूरत अगर नहीं है तो. यस, सो दिस वन ऑल्सो आई लाइक सो मच. ऑल्सो यहाँ पर भी एक पॉकेट है. सो या ये बड़ा ही ट्रैवल फ्रेंडली एंड ट्रैवल में पहनने के लिए इट विल लुक ऑसम. इसको ब्लैक कलर के टॉप या क्रॉप टॉप या स्पैगेटी के साथ पेयर अप कर सकते हैं एंड यू गुड टू गो. या ओके गाइस, सो दिस इज इट फॉर सरोजनी नगर हॉल. आई बॉट ओनली डेनिम क्लोथ्स. या सो इस वीडियो को यहीं पर खत्म करती हूँ. इफ यू लाइक दिस वीडियो गिव मी अ बिग फैट थम्स अप एंड डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल. आई अपलोड 2 videos in a week. So yeah, don't forget to like, share and subscribe. Also press the bell icon too so that you'll notified every time when I upload new video on my YouTube channel. Till the next video, chala bye.